part of the reason why I bought this, this is because I wanted to review this. This. Isn't this thing super amazing? Wristwatch check, ये है G82100 from KCO, यानी कि G-Shock KC Oak. फ्लोरेंस हियर फ्रॉम टेकफेस एंड आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए क्योंकि आज वो दिन है जिस दिन मैं प्रॉपरली एक कॉपी ऑफ चेरी MX स्विचेस वाले मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड्स को छोड़ के ऑथेंटिक चेरी स्विचेस वाले मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड पे शिफ्ट हो रहा हूँ. आई एम गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट इन दिस वीडियो द Corsair K60 RGB Pro which is here with me over right. तो टुडे आई एम गोना बी रिव्यूइंग दिस वेरी कीबोर्ड. इसमें ओरिजिनल चेरी के स्विचेस हैं जो कि मुझे तो बड़ा हाइप कर रहे हैं अभी हाल. इसमें है चेरी वियोला स्विचेस एंड इसके अंदर प्रॉपर एड्रेसेबल RGB LEDs भी हैं जिसको आप अपने IQ सॉफ्टवेयर से कंप्यूटर की मदद से प्रॉपरली आप कंट्रोल कर सकते हैं. दैट्स अ वेरी गुड फीचर. इसमें कुछ मिसिंग भी है, वील टॉक अबाउट दैट टू. एंड विद दैट सेड, फ्लोरेंस जॉर्ज टेकफेस, लेट्स डू इट. सबसे पहले प्राइस की बात करते हैं तो ये अभी हाल मिल रहा है Amazon पे 8,000 रुपीज़ का. ऑल्दो इफ़ यू कीप अ कीन आई ऑन तो ये आपको आसानी से सेल वगैरह पे 6,000 से लेकर 7,000 के बीच में मिल जाएगा. ऑल्सो हियर इज द रीसेंट प्राइस ग्राफ फॉर दिस Corsair K60 RGB Pro कीबोर्ड. अब सीधे चलते हैं टू हैव अ क्लोजर लुक एट द स्विचेस इटसेल्फ. तो यहाँ पर वी सी चेरी वियोला स्विचेस जो कि एक लीनियर और सॉफ्ट मोशन वाला स्विच है, विच इज़ वाई ये गेमिंग करने के लिए काफ़ी बेटर चॉइस हो जाती है. लेकिन अगर आपको लॉन्ग आवर्स की टाइपिंग करनी हो और अगर आपको वो क्लिकी टैक्टाइल फीडबैक चाहिए हो तो फिर आप मेरे ख्याल से ब्लू स्विचेस पे जाएंगे तो वो आपके लिए बेटर रहेगा. बट इन केस यू आर इनटू गेमिंग तो गेमिंग के लिए ये कीबोर्ड बहुत ही अच्छा है क्योंकि कीज आर वेरी लीनियर एंड ऑफ कोर्स वेरी रिस्पॉन्सिव. अब साउंड टेस्ट की बात बारी आती है टू हैव अ लुक एट दी RGB. तो कीबोर्ड के अंदर RGB की ब्राइटनेस को कम ज़्यादा करने के लिए ऑप्शन दिया गया है जिसमें RGB को आप इतना कम कर सकते हैं कि RGB ऑफ भी हो जाती है. और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जो ओवरऑल क्वालिटी ऑफ लाइट है वो काफ़ी अच्छी है, यानी कि कलर्स काफ़ी एक्यूरेट हैं. द डिफ्यूजन इज ग्रेट एंड द की कैप की हाइट इज प्रिटी स्मॉल, जिस वजह से जो अंडर ग्लो आता है कीबोर्ड के अंदर वो काफ़ी बढ़िया लुक देता है. उसके बाद यहाँ पे सॉफ्टवेयर कंपैटिबिलिटी भी एग्जिस्ट करती है. Corsair का IQ सॉफ्टवेयर का यूज़ करके यहाँ पे आप मल्टीपल डिवाइसेस को सिंक भी कर सकते हैं और इस कीबोर्ड में मल्टीपल लाइटिंग इफेक्ट्स भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं. अब बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसकी टॉप प्लेट मेटालिक है विद अ ब्रश्ड एल्यूमिनियम फिनिश. वहीं इसकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी इंक्लूडिंग द की कैप्स भी एकदम ही टॉप नॉच है. केबल इसकी ब्रेडेड नहीं है बट एक्चुअली शोकेसेस की जो क्वालिटी ऑफ केबल है दैट इज प्रीटी गुड. ऑल्सो नीड नॉट टू मेंशन कि इसके अंदर फीचर्स हैं लाइक विंडोज लॉक एंड ऑल्सो एन की रोल ओवर. अब इतना सारा अच्छा देख के लगता है कि भाई रिस्ट रेस्ट कहाँ है, चाबी कहाँ है? वेल Corsair ने उसका भी आंसर निकाला है. दैट इज दी Corsair K60 RGB Pro SE मॉडल जो कि ऑलमोस्ट सेम प्राइस का आता है एंड यहाँ पर आपको रिस्ट रेस्ट देखने के लिए मिल जाता है विच डज हैव अ वेरी गुड क्वालिटी ऑफ रिस्ट रेस्ट. तो ऐसे डबल शॉट की कैप्स, हाईएस्ट क्वालिटी के मैकेनिकल स्विचेस ऑफ चेरी एंड ऑफ कोर्स इंडस्ट्री लीडिंग RGB पर की एड्रेसेबल RGB इन दिस कीबोर्ड. अब इसके पहले कि मैं आपको इसके बताऊं नेगेटिव पॉइंट्स, लेट मी प्लीज टेल यू कि अगर आप नए हैं तो प्लीज करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट करने से बढ़ता है एंगेजमेंट, तो हो सके तो जरूर कमेंट भी करें. अब फोकस करते हैं ऑन द नेगेटिव पॉइंट्स एंड देन वील मूव फॉरवर्ड टुवर्ड्स द कंक्लूजन ऑफ दिस वीडियो. नेगेटिव पॉइंट्स के अंदर मेरा ऐसा मानना है कि इस कीबोर्ड के अंदर जो इसके की कैप्स हैं इनकी हाइट अगर थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी होती ना तो इट वुड हैव बीन मच बेटर, क्योंकि अगर की कैप्स जो होते हैं वो सिर्फ टाइप फेस रीड करने के काम नहीं आते, बल्कि की कैप का काम होता है कि वो बाहर के डर्ट वगैरह से और डस्ट वगैरह से आपके मैकेनिकल स्विच को प्रोटेक्ट करें लाइक एन अम्ब्रेला. तो अगर इनकी हाइट ज़्यादा होती तो फिर आई थिंक कीबोर्ड की जो ओवरऑल लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, यानी कि जो ओवरऑल उसकी उम्र है वो कीबोर्ड की बढ़ जाती अगर ये लंबे होते तो. बट देन इसी का काउंटर पॉइंट ये कहता है कि अगर इसकी हाइट लंबी होती तो आपको वो अमेजिंग अंडरग्लो नहीं मिलता जो कि आपको करेंटली इस कीबोर्ड के अंदर देखने के लिए मिल जाता है, विच इज़ दैट क्रेजी इंडस्ट्री लीडिंग अंडरग्लो ऑफ RGB दैट इज टू the per key addressable IQ controllable RGB. So there is that too. इसके अलावा अगर हम यहाँ पे निटपिक करते हैं तो कीबोर्ड के अंदर आई विश हमको अगर मीडिया कीज वगैरह मिल जाती तो काफ़ी बढ़िया होता, लाइक दी वॉल्यूम कंट्रोलर और दी एक्स्ट्रा मैक्रो कीज और समथिंग लाइक दी प्ले पॉज वगैरह वगैरह वाले कीज अगर मिलते अलग से, दैट वुड हैव बीन मच अप्रिशिएटेड वेलकम फीचर. एंड आई फील जो आखिरी फीचर जो मुझे लगता है कि इसमें मिसिंग रह गया वो था अ USB पास थ्रू का फीचर, क्योंकि आई फील लाइक कि एट दिस पॉइंट अगर आप एक $100 के आसपास खर्च कर रहे हैं ऑन अ कीबोर्ड,
आई पर्सनली फील लाइक कि यू शुड रिसीव एटलीस्ट अ सिंगल USB पास थ्रू, बिकॉज उससे काफ़ी अंतर पड़ जाता है। आई मीन उस टाइम पे जिस टाइम पे हम ऐसे माउस पैड का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसके अंदर ऐसे RGB लाइटिंग वगैरह लगी रहती है, सो यू नो देयर इज दैट। फाइनल बात करें तो वीडियो के अंदर निकल के आते हैं दो मेजर कंक्लूजन। पहला कंक्लूजन ये कहता है कि अगर आपको एकदम ही बेस्ट इन द क्लास यानी कि इंडस्ट्री लीडिंग RGB इफेक्ट्स चाहिए हो इन योर कीबोर्ड तो गो विद दिस स्पेसिफिक Corsair का K60 RGB Pro या K60 RGB Pro SE। और अगर आपको चाहिए हो एकदम ही ऑथेंटिक चेरी के स्विचेस इन दिस कीबोर्ड तो भी आप इस सिंगल कीबोर्ड पे परचेस कर सकते हैं। ये दो सिनारियोस के अंदर ये कीबोर्ड बहुत ही ज़्यादा खरा उतरता है, ऑल फैक्ट्स नो कैप। लेकिन अगर आपको चाहिए हो क्लिकी साउंड, अगर आपको चाहिए हो एक टैक्टाइल फीडबैक फ्रॉम द कीबोर्ड इन द मिडल एरिया, यानी कि अगर आप की प्रेस करें तो आपको बीच में फील है कि हाँ भाई की जो है वो प्रेस हो चुकी है और की रजिस्टर हो चुकी है, तो वो आपको यहाँ पे काफ़ी सॉफ्ट और लीनियर मोशन मिलता है जो कि आपको ब्लू स्विचेस के अंदर अलग टाइप का फील मिलेगा। तो अगर आपको ब्लू स्विचेस चाहिए है तो आपके लिए ब्लू वाला बढ़िया होगा, और अगर आपको एकदम ही लीनियर मोशन चाहिए है तो दिस विल बी एन एब्सोल्युटली अ वेरी गुड चॉइस दैट यू कैन इन्वेस्ट इन। सो आई हैव टोल्ड यू ऑल द प्रोज ऑल द कॉन्स, लेट मी नो कि व्हाट डू यू फील लाइक, इसके प्रोज भारी हैं कि कॉन्स भारी हैं, जो भी हो मुझे ज़रूर बताएं। और इसके अलावा आपको इस सारे के सारे सामान जो मैंने वीडियो के अंदर दिखाया इन सब की अफिलिएट लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। सो इन केस यू आर ट्राइंग टू परचेज एनी ऑफ दोज थिंग्स विच आई हैव शोड इन द वीडियो तो आप चेकआउट कर सकते हैं मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स। इसके अलावा मुझे फॉलो कर सकते हैं आप ऑन माई इंस्टाग्राम का पेज दैट इज टेकफेस ऑफिशियल एंड फ्लोरेंस जॉर्ज यानी कि डार्क यागामी 01 पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। And with that said, I'm gonna meet you all in the next one. Take care. Sayonara. Peace.